दोस्त ये है अपनी NS 125, ठीक है। इसमें मैंने करवा रखा है एग्जॉस्ट चेंज। फिर ये लगा AR का साइलेंसर है। चलो इसका साउंड चेक कराते हैं कैसा है, ठीक है। इस एक सेकंड निकालो की, लगाते हैं बाइक में, ठीक है। गाड़ी करो न्यूट्रल। हो गई अपनी न्यूट्रल। अब इसका कराते हैं साउंड चेक। बहुत लाउड है।